مقدمہ ایک شاستر سے ہم پوچھیں جو ہمارے پاس ایک موجود ہے ان مہاپرشوں کے کلام ہیں جو انہوں نے ذاتی انبھو میں کیے اور اس کے ریکارڈ ہمارے لیے گائنے کے لیے چھوڑ گئے. ان کے مطالعہ سے معلوم ہوتا ہے پہلی بات جو انہوں نے کہی وہ کہی کہ پرماتما ہے اور اس بات کی گواہی بھی کہ ہم نے دیکھا بھی ہے. پرماتما جو نظہار میں نہیں آیا تھا ایکچولی اسٹیٹ آف مائنڈ تھا, انام تھا, اشبد تھا, ورلڈ تھا, اس کو تو نہ کسی نے دیکھا نہ سنا, وہ تو لئے ہونے کا مقام ہے. جب اس نے چاہا کہ میں کھیلنے کو جاؤں وائبریشن ہوئی جو طاقت اظہار میں آئی اس کو ورڈ کہتے ہیں, اس کو نام کہتے ہیں, اس کو شبد کہتے ہیں. وہ طاقت اظہار میں آئی وہ ایک ہی ہے, وہ سب کے بنانے والی, سب کے اندر پریپورن اور سب کنٹرولنگ پاور. اس کو انبھو بھی کیا جا سکتا ہے اور سنا بھی جا سکتا ہے. مگر کن آنکھوں سے اور کن کانوں سے سوال یہ گرو نانک صاحب سے پوچھا گیا تھا کہ پرماتما ہے, کہہ رہے کہ ہاں ہے. کہاں ہے؟ کہہ رہے نانک کا پاس ہے جسے ظاہر نور مینیفیسٹیشن آف گاڈ نو پریس ان نٹ. کیونکہ پھر وہ صرف آنکھوں سے دیکھا جاتا تو فرمانے لگے نانک اے اکھنیا بے ان جن کی سندر ماپی کہ وہ آنکھیں اور ہیں کیا ناز از آئے گا اسپیشل بلب جسے وہ نظر آتا ہے جیسے ہم ادر آئے کسی کاٹ لے کے چاہے یا بگ پکچر جس کو تھرڈ آئی یا سنگل آئی کہتے ہیں جب وہ کھلے تو اسے وہ نظر آتا وہ پرماتما اتنی سوکھم رگم ہے یا ہم اتنے سوکھم رگم لیول تک رائج کریں اے وزوچا ہوئے کو اتنی سوکھے کو جانے سو یا وہ اتنا مٹیریل لائز ہو جائے کہ ہماری آتما لیول میں نظر آ جائے. ہوا میں کچھ نہیں, کچھ نظر نہیں آتا ہوں کیا ہوا میں کچھ نہیں. اگر آپ خود نیند سے دیکھیں گے تو مائکروسکوپ اس کا خاص آئی چیز کو سات سو گنا بڑا کر کے دکھانا جب اسے دیکھو گے کہ ایک ماہ سے پیڑے مکان سے بڑی نظر آئی جو اب بھی آئے. تو میں عرض کر رہا تھا یا ہماری آنکھ اتنی سوکھی بنے جتنا وہ ہے وہ اتنا نہیں پائی ہو ہماری آنکھوں کو لیول میں آؤ پھر ہم اس کا انوبھو کر سکیں. وہ وہاں کا خود اس کو جس کسی میں نے کیا کھاتا ہے کسی نیچر کہتے ہیں عیسائی بھائی اسے تھرڈ سنگل لائن کہتے ہیں. اٹ از بیٹر ٹو انٹر دی ورلڈ ود ون آئی رادر دین ٹو اٹ از پاس یو ٹو ہیل اف دائن آئی وی سنگل دائن ہول بڈی سیڈ دی فل آف لائٹ. جب وہ پرماتما اظہار میں بنایا تو وائبریشن ہوئی. وائبریشن میں دو چیزیں بنتی ہیں لائٹ اینڈ ساؤنڈ. پرماتما جوتی سوروپ ہے, پرماتما شکتی ہے اور پرماتما نال بنا جوتی سوروپ. یہ دو اظہار میں آئی طاقت جو سب میں پریپورن ہے اس کا انوبھو کر سکتے ہیں. چمنے کے آنکھوں سے کہاں کر سکتے ہیں؟ اسی جسم میں کر سکتے ہیں. اس میں کون کر سکتا ہے؟ مانو جنم مانا گیا ہے کہ یہ سب چوراسی نازیہ جو سرکار دنیا ہے کہ نیکسٹ ٹو گاڈ
Indians are allowed to go down to certain land, because the land body is very close to land, there is so very fantastic place. Sarvam Teri Panhari, Sarvam Teri Sindhari. I am Sarvam, Sarvam Teri Teri Seva Kini Manai Nenya, to Sarvam Sardar Nenya. Sab Pailash Man Tera Darja Unka. So Guru Nanak Sahib Se Pucha Gaya, Jab Vrindavan Mein Gaye, Paramatma Hai, Kare Gaya Hai, Ke Tum Bada Fakir Hai, Us Jamal Ko Dekha Hoga, Kare Gaya Haan Dekha Hai, उन्होंने शरीर का बयान किया उसके 12 भुज हैं 1, 2, 3, 4, 6, 12 उसके 52 सिंगरे हैं 32 दांत और 20 नाखून उसे दो बाजे नहीं बने जैसे उसके खाते मैं दिन बांगा दे पड़ा ऐसे बाकी दुनिया सो रही रिया ला जुआ दुनिया में जिनके बाहर नहीं खुले उसको नहीं देखा आप देखते हम क्यों नहीं देखते तो कहते तुम्हारे उसके दरमियान भर खड़ा है आत्मा प्रूफ ये अच्छा है जो आप पहुंचे और कौन से मन के साथ वो अजर है अमर है मन के साथ क्या करो जीव बन रहे थे चले मिले की और मत की इंद्रियों के घाट पर समझो करो बन रही है इस तरह की अपने आप को भूख किसी है अपने दिन रात आ रहे थे परमात्मा ने इंसान को विवेक दिया विवेक से काम लो विवेक के बाहर कोई काम नहीं करो तुम्हारे बंधन का कार्य होगा अब जिसकी नियत के लिए जिसम है कौन सी चीज है व्यवस्थित है कोई चीज कौन सी चीज है कोई है ये जिसम बदलता हर लोग देखते हैं कैसे जिसम हमने कंधों पर उठाए हैं शमशान भूमि में पहुंचाए हैं अपने हाथों से दाल दिए इस रुपये खिलाने वाला कोई है तो शरीर की शोभा उस वक्त तक है जब तक हम इसके साथ हैं किसके अनुसे शरीर इनके साथ ना हो जान साथी उसी के लिए आता और तन खा को लाओ शरीर की शोभा उस वक्त तक है जब तक हम इसके साथ हैं जब हम इसे जुदा होंगे तो कौन पूछेगा आन घड़ी को मेरा कुछ करते कड़ो पड़ो मेरे पुरुष कहते हैं वो कौन सा महाकारीगर है जिसने धरती है जिसने पद से चुनाव होते हुए भी हम रहने वाला इसे भाव नहीं करता जो तंग करती है इसके शरीर को छोड़ना पड़ता वो ताकत कौन सी है वो वही ताकत है जो सबके बनाने वाली है सब में परिपूर्ण है और सबकी कंट्रोल पावर जो कुछ क्या वो कंट्रोल करते हैं मिनट टू मिनट चार चक्र पाट रहे हैं अपने अपने ऑर्बिट पर ये ऐसे सियारे हैं जो पांच हर साल में एक बार अपने ऑर्बिट पर चल रहे हैं और कुछ चक्र खाती है खास कर बस इसी क्रैश नहीं करते हैं वही ताकत जो सब खुनो ब्रह्मंडो को कंट्रोल में रख रही है वही ताकत हम कोई चीज में कर रहे हैं उसको नाम कहते हैं गॉड इनटू स्पेशल पावर वह नाम है उसको शब्द कहते हैं वो ताकत का शब्द है वो एब्सोल्यूट है जब जहर में आती है तो उसको वर्ड कहते हैं उसको कलमा कहते हैं कर्म से 14 तपू बने नहा से 14 भवन बने वही ताकत नानक नामे के सब कुछ वर्षा पूरे भाव चुका तो मानव जन्म माना गया है कि ये सब पैदाश है तीन चौदह वेदों पर इसको वेदों ने एकदम पूरी तरह से ज्ञान किया परमात्मा को साक्षात करने की जरूरत तो मानव जन्म का पालना बड़े भागों से लिखा है बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है किसी भूमि में हम उसको पा सकते हैं और किसी भूमि में नहीं क्योंकि बाकी सब भूमि बम भूमि है एक तो कुछ वर्ग भूमि है कुछ आधार है अगर ये कौन सी कौन सा डिवाइन प्लेयर का बन जाए
वो कब बनेगा जब मैं उसको देखने वाला बनेगा, और इसी में कौन देखने वाला है, हम जो आत्मा है जो राज्य आत्मा को रिस्पेक्शन को सोचा टेंशन कहते हैं। उस महान सूत्र ने एक बार कहा करोड़ों ब्राह्मण हस्तने वाले हैं, हमारी आत्मा उसी टेंशन है, एक जॉब और ट्यूशन ऑफ आउट एटेंशन और कॉन्शियसनेस। अगर हम अपने आप को जान लें तो क्या हम क्या नहीं बना सकते, क्रिएट इन मैन या सेल्फ इन मैन। तो अपने आप को कल जानना ये सबसे बड़ी जरूरी बात। दुनिया बड़ी विज्ञान है, हमने बड़ी सीखी है, बड़ी बड़ों में तरक्की की है, उन विज्ञानों का जिनका सर मन बुद्धि नियो के हाथ में है, चांद तक पहुंच चुके हैं, दुनिया के लिए चक्कर लगा चुके हैं, घंटों में हजारों मीलों से देख सकते हैं कौन बोलता है क्या बोलता है, टेलीविजन और रेडियो क्या हो सकते हैं। जिसमानी तौर पर जो बड़ी तकलीफ है इंसान की तीन कहीं पैकिंग बनाए जिससे जनता भी होता है, एलोपैथी होम्योपैथी नेचुरोपैथी को आ रहे हैं, वो भी कुछ आज से बड़ी तकलीफ है जो आपके सामने है। उन दोनों दोनों से सोचते हुए हम सुखी नहीं है, क्यों ये हमारा खर्च पहले अपना आप है, उसके मुताबिक भी नो लिटल आप कैसी को जिंदा है। इंसान वही है जो तीनों पैदे से धरते हैं, तो हम अपने आप को एक शरीर को तो मंजर नहीं जिसको पाना वो भी बस रहा है, एक और संगति को गिरा बसते मिल बात न करते भाई, एक ही घर में बह गई रह रहे हैं, एक आत्मा जिसका परमात्मा जिसको कंट्रोल कर ही प्राप्त है। मेरे सोच का मुकाम आत्मा से बात नहीं करेगी, इसका कारण आत्मा का उपड़े कृष्ण को सोच जाते हैं, कहते हैं वो मन के घाट पर जिसम से आइडेंटिफाई होकर जिसमें देश का रूप होते हैं। अब ये बात से हटे तो उसको पाए बोले शाहनाइक जो पास में वो अरंग थे, गवर्नर थे, कितनी लगा रहे थे, पूछा भाई महाराज परमात्मा क्या समझता, तो कहने भाई परमात्मा का पाना क्या है, इससे हटाओ दूसरे वाले कितनी लगाने। हम कौन है, स्वप्न है, टेंशन है, मन रखते हैं, बुद्धि रखते हैं, इंद्रिय रखते हैं, जिस्म रखते हैं, और हमारी शुद्धि जैसे एक फैक्ट्री को चलाने वाली ताकत पावर होती है, उसे जिसमें डिपार्टमेंट से उसके कॉन्टेक्ट होते हैं, कनेक्टिव होते हैं, जिस डिपार्टमेंट को पता ऑफ कर लो वो बंद हो जाता है, अगर मेन पता ऑफ कर लो तो सारी मीटिंग बंद। तो जिसमें की मशीनरी भी हम ही से कर रहे हैं, ऐसे भी कई डिपार्टमेंट हैं, डिपार्टमेंट ऑडिशन डिपार्टमेंट अभी है देखने का, टेस्ट का है, सुनने का है, तपस का है। जब तक हमारी सोचिया टेंशन के साथ कान के साथ हो तो कान सुनता है, कई बार हमने तजुर्बा किया होगा क्या आप ख्याल में मैं बैठे हूँ, कोई आदमी आपको आवाज देता है एक बार दो बार चार बार आप सुनते नहीं, जवाब देते नहीं, वो आकर पूछते हैं भाई कितनी बार आवाज दी तुम क्यों नहीं जवाब देते, कह रहे भाई मेरा ध्यान कहीं और लगा, ध्यान करो कुछ करो टेंशन करो, जब तक कान के साथ हम कान सुनता नहीं कान में रहो आपके सुनिए पहचान से देते, खाना खाने के वो कुछ हमारे साथ में सोचते हैं ख्याल आ रहा है ये बात है उसकी चीज बहुत तो मेरे यार कहने का मतलब ये सारे जिसम की जो है ना फैक्ट्री हम चला जिससे ये चल रही है
हम चिंता को मन लेता है, हम ही चिंता को इंजीनियर लेते हैं, हम ही चिंता को बाई भूमि के रख लेते हैं, मगर सामान क्या बन रहा है उसकी खबर है। भोग इंद्रियों को खींचते हैं, ये मन को खींचती है, मन बुद्धि पर सारे आत्मा की जगह तो ये तो सेट लाइट की होल मशीन है। वहां पूछाते हैं राजी बंधु हो चुके शरीर अभिमंदन है, किसी शक्ति की हो बॉडी में टेम्पल हो गॉड, इसमें तुम भी बस रहे और वो भी बस रहे। बाहर नमूने बनाए गए थे समझाने बुझाने के लिए, किन के लिए जिनकी ये अनुभव नहीं हुआ था उनको समझाने के लिए टेम्पल बनाए गए डोम शेप कर। उसमें दो चीजें रखी, लाइट एंड साउंड। जैसे बनाए गए अब जो मॉडल ऑफ मैन बॉडी नोट के वहां भी दो चीजें रखी, सारे धर्म स्थान मॉडल ऑफ मैन बॉडी से लाइट वही सब में है, वही एक लाइट कौन सी अच्छी है कौन सी बड़ी, वही मशीन में लाइट जल रही है, वही मशीन में लाइट जल रही है, वही मंदिर में जल रही है, वही चर्च में जल रही है, कौन सा मंदिर अच्छा कौन सा बुरा फिर। तो इसलिए महापुरुष कहते हैं अंजल चिराओ मत दो मुठाना हस्त रोशन। जब मैं बड़ा हैरान हूं कि दूसरी लक्ष्मी कहा से आ गए, बाहरी मंदिर बनाए गए थे नए आदमी के लिए जिनकी अभी आंखें हम तक खुली नहीं थी। कौन भाई पूछाते हैं वो सिंगल लाइट वो खोलते हैं, खोलने से देखते हैं वही लाइट हमें कोई समय और इस अखिला संभाव पूछने किया है। कभी कहता है तो उन्हें भी सही राम से मैं लेट ऑफ गॉड ही मैनिफेस्ट गॉड एंड ऑफ गॉड लाइट क्राइस्ट यही कहते हैं डिजाइन का भी डिजाइट और वेल्थ शाइनेस इन डार्कनेस मीन्स बॉडी बट डॉकनेस दिया उसका पहचाना नहीं। तो मैं यार करने का बताओ यही चीजें सारे महापुरुष कहते रहे पेश करते रहे कि परमात्मा सब में है, वो लाइट की शक्ल में है, ऑल चिल्ड्रन ऑफ लाइट। लॉर्ड कृष्ण ने कहा आई एम गिव यू डिवाइन लाइट एंड यू विल सी माई ग्लोरी विद इट। बुद्धा ने यही कहा एवरी मैन पोजेसेस द ब्राइट मिरर ऑफ इल्यूमिनेशन विद इट ऑल द बुद्धिस्ट रियलाइज एंड ही प्रोक्लेम्ड द वेरी ऑफ द इल्यूमिनेशन इल्यूमिनेटेड वन कमिंग फ्रॉम अबव। तो आप समझे बॉडी भी टू टेम्पल इसकी गुड मगर गुड पर शादी को इतना नहीं करता। अब सारे वहां कैसे पढ़ते संतों की इतना में अंधा किसको कहते, अंधा उसको नहीं कहते जिसके सर पर आंखें नहीं है माथे पर आंखें नहीं है, बल अंधा वो इंसान है जिसकी वो दृष्टि चुप हुई है। किसमें कहते हैं यार लगता है उतरा बेखबर इंसान हो किसी को घूमना चाहता तो तेरे अंतर में है यार रखो तो बिजली जगह वो चिन्ना झूठा बैल है लड़का बगल में ढंडोरा शहर में। चौंकाने वाले कहते हैं जिसको हमने सज्जा करना वो आगे मौजूदा और हम बैल जाकर उसको सज्जा करेंगे खा क्या सुनूंगी। सुनाते हैं इंद्रहा का विघ्न मध्य निपुण दस सफाई दिल ऐसे दिल मेरे जिनकी आंख अंतर की नींद खुली ये बात उन्होंने बनाए गए थे समझाने बुझाने के लिए कैसी लाइट कम है उसकी जगमगा रही है ऐसी नाल कला में सजीव हो रही है तुम्हारे अंतर में जिनका अनुभव होता है वो इसी मंदिर में जा रहा है। आम लोगों की कमी के तौर पर यह है स्पेशलिटी
God is sick. If you know spiritual man, God is reality. जो सब महापुरुषों ने कहा कि हमारी आंख जो है हमारी आत्मा मन के साथ साथ कश्मीर बन रही है इन्हीं के जहां तक जिसमें देखते आइडेंटिफाइड होकर इसका रोमन भी अपने आप को भूल चुकी है अपने जीवन आधार को भूल चुकी अब जब तक इसका इलाज किया है इस आपके चेहरी को निकलने का आपका हो या ब्लैंड बिलोगी से निकलने का क्या इलाज है किताब विनय मात्र की वश में आई उन्होंने पेश किया मैं नो राइटर हर एक चीज शास्त्रों ने मुझे कहा लेकिन शास्त्रों ने अपनी अपनी जबान में कहा पश्चिम शास्त्रों ने यही कहा सब ने यही कहा कौन आने जा बिना पश्चिम ने जीते न ब्रह्म सिखाए जैसे तुम अपने आप को एनालाइज करके जानते नहीं ये ब्रह्म मिट नहीं सकता है बर्म किसको कहते हैं जो असल में चीज कुछ और नजर कुछ ये दो मैटर की बनी हुई चीज हो रही है सारा जगत मैटर का बना हुआ तुम भी हो रहा हो चीज रफ्तार से जिसे हमारा जिसम का सब मैटर बन रहा है मतलब कि हम रूप बन रहे हैं जो किसी मालूम होता है अब कुछ नहीं है इसे निकलने क्या इलाज है तो रहे बॉडी कॉन्शियसनेस और बाई सेल्फ मैरिज हम लोग जानते हैं सारे महापुरुष कहते हैं हम सिर्फ बुद्धि के लेवल से या फीलिंग के लेवल से कुछ जानते हैं मैं तन नहीं मैं मन नहीं मैं बुद्धि नहीं मैं प्राण नहीं अरे मैं क्या कभी नहीं मैं गरीब हूं मैं भी गरीब मेरा कोख है मेरा भूख है मैं उतार सकता मैं कहता हूँ मेरी मन है मेरी नहीं है ये नहीं है ये तो मैं क्या मैं उतार सकता हूँ कुछ प्यारे की कुछ करते It's purely a subject of knowing self and the God in man by self-analysis, by knowing oneself first and then knowing it. Sāv dhamisātu chakshin supermātno se mani jīyam buddhi ki vārta nīyam ke kajar kutta. Jab te inye daman na ho, man khaya na ho, buddhi ji kajar na ho, sa tad ātma ka sāsvā nahi hota. फीलिंग के लेवल पर या इनसे जॉब करने के लेवल से रोजर और सभी प्यारा और तीन बबाओ और महापुरुष कहते हैं जब तक अपने आप न देखो जब लगना देखो अपनी नैना सब रखना पति डोंट बिलीव योर हम बात किसी का जरूर कर वाली बात मैं भी इतना अनुभव हूँ आपको बैकग्राउंड तो संत जन्मों को पूरी सकते संत का महत्व कहते जितना वही वो इंसान है हमारी तरह पैदा होते हैं हमारी तरह बनावट बाहर जरूरी है वो परमात्मा सब घट घट में है सबों घट लगे संया सुनी कोई न कोई बलिहारी कुछ रखते जहां कट पल तो वो लोग सच जो है जिन्हें वो मैनिफेस्टेशन लगता है वो परमात्मा ही सबके अंतर है पहले सूत्रों को था उसके पास उसके बाद जो थी तो फिर सारे महापुरुष ने क्या कम मेरे पीछे फूल हो गई ना थे इसको अनुभव कहते हैं अध्यात्म विद्या कहते बाकी रहा अपरा विद्या वो सारे साधन बाद में नमूने बनाए थे समझाने बनाने के लिए वो नेक कर्म है नेक फल मिलेगा नेक का फल नेक बद का बद जब तक उसे देखने वाला कॉन्शियस को वर्क करा अभी डिवाइन प्लान नहीं बनेगा वो चू खुलेगी नहीं वो सब मैं देखेगा जो मुझको सब मैं देखता हूँ सब और मुझ में सबको देखता हूँ सब मैं मुझको देखता हूँ मेरा प्यार है जी भगवान की चिंता ये है हमारा गुरु महापुरुषा जी का नहीं गुप्त रहे क्या इंसान परमात्मा ने एक जैसा चीज सब कुछ दिए और अब बॉल इंक्रीजी फ्रॉम गॉड बॉल भी सही वे और इन कंस्ट्रक्शन भी सही वन मैन बॉडी इज नेक्स्ट टू गॉड दिस मैन बॉडी ओन यू कैन नो हिम इन नो द दिस इज गोल्डन अपॉर्चुनिटी गॉड मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट हाई
is calm, sab samsya calm. Jo man mein hamare samne hai, it will be of debt. And your soul, so shall you reap. And another to know yourself and know God. Who control me is your God. So, Sare Mahapurush, this is Bhaktika Nindita Rehe. Or, no one can mention him, this is the most taken with him. So, those who can see the eye, hai, and Kapra Vidya hai. Sab Vidya can say, Bhaktika Nindita Rehe, hamne apni Vidya ke masala kuch nahi. Practically, no literal, nothing. Only that way that you read the book. And when you know your body consciousness, know yourself. Guys, I'm competent, I can put me up to the school and that's another question. Anyway, how to write about body consciousness? You see, Mahapurush Shukha Kama, the practical depth and strength, who are for the demonstration during you by giving you.
ਸੁੱਤਿਆਂ ਗੁਰਤਾ ਲਾਈਏ ਉੱਠਦਿਆਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਅਲਾਓ ਕੋਈ ਐਸਾ ਗੁਰਮੁਖ ਜੇ ਮਿਲੇ ਹਮ ਤਾਂ ਕੇ ਧੋਵਾ ਪਾਓ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਦਾਵਨ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਐਸਾ ਸੱਜਣ ਲੋੜ ਲਓ ਮੈਂ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਮਿਲਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲੀਏ ਹਰ ਪਾਇਆ ਮਿਲਿਆ ਸੈਸਵਾ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਗਰ ਗੁਣ ਨਾਮ ਕਾ ਮੈਂ ਤਿਸ ਦੇਖਣ ਕਾ ਚਾਹੋ ਤਿਸ ਬਿਨ ਘੜੀ ਨਾ ਜੀਵਾਂ ਬਿਨ ਦੇਖੇ ਮਰ ਜਾਂ ਜਿਉਂ ਮਛਲੀ ਬਿਨ ਪਾਣੀਏ ਰਹੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਪਾਰ ਤਿਉਂ ਹਰ ਬਿਨਾ ਸੰਤ ਨਾ ਜੀਵਈ ਬਿਨ ਹਰ ਨਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਂ ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਤੀ ਪਿਰਹਰੀ ਕਿਉਂ ਗੁਰ ਬਿਨ ਜੀਵਾਂ ਮਾਂ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਆਧਾਰ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਲਾਗ ਰਹਾਂ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਰਤਨ ਹੈ ਗੁਰਸੁੱਖਾ ਦੇਵੇ ਮਾਲ ਮੈਂ ਹਰ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਹਰ ਨਾਮ ਰਹਾਂ ਲਿਵਲਾਲ ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਪਦਾਰਥ ਨਾਮ ਹਰ ਨਾਮ ਦੇ ਦ੍ਰਿੜਾ ਜਿਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੋ ਲੈ ਗੁਰ ਚਰਨੀ ਲਾਗੇ ਆਏ ਅਕਥ ਕਹਾਣੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਅਕਥ ਕਹਾਣੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਆਖੇ ਆਏ ਮੁਹੱਬਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਵਨ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅਕਥ ਕਹਾਣੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਕੋ ਪ੍ਰੀਤਮ ਆਖੇ ਆਏ ਇਸ ਜੀਵਾ ਮਨ ਆਪਣਾ ਨਿਵ ਨਿਵ ਲਗਾ ਪਾ ਸੱਜਣ ਮੇਰਾ ਏਕ ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਸੁਜਾਨ ਸਤਿਗੁਰ ਮੀਤ ਮਿਲਾਇਆ ਮੈਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਤੇਰਾ ਤਾਣ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਨ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੱਜਣ ਮੇਰਾ ਏਕ ਤੂੰ ਸੱਜਣ ਮੇਰਾ ਏਕ ਤੂੰ ਸੱਜਣ ਮੇਰਾ ਏਕ ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਜਾਣ ਸਤਿਗੁਰ ਮੀਤ ਮਿਲਾਇਆ ਸਦਾ ਸਦਾ ਤੇਰਾ ਖਾਣ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰਾ ਸਦਾ ਸਦਾ ਨਾ ਆਵੇ ਨਾ ਜਾਏ ਉਹ ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਪੁਰਖ ਹੈ ਸਭ ਮੇਰੇ ਆਤਮਾਏ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸਨ ਸੰਚਿਆ ਸਾਬਤ ਪੂੰਜੀ ਰਾਤ ਨਾਨਕ ਕਰਕੇ ਮੰਨਿਆ ਗੁਰਪੂਰੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਲਈ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਕਿਸੇ ਐਸੀ ਹਸਤੀ ਯਾਦਗਾਰ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਬੈਠੇ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ
ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਖਲਾਸੀ ਭੁੱਲੀ ਪਈ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਉੱਤਰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਗਰ ਮੈਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਿਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਬਾਹਰ ਗੁਲਾਮ ਨਾਲ ਧੋ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀਵਨ ਐਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਉਚਾਰਨ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਹਨ ਤੋ ਐਸੀ ਹਸਤੀ ਜ਼ਰੂਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਕਿਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਯਾਦ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਵਰਗ ਕਿਆ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਪੂਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਇਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲੀਏ ਦੂਸਰੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਲੀਮ ਦਿੱਤੀ ਉਸੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਾਈ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਦੇ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਸਾਡਾ ਆਦਰਸ਼ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਉਤਨੀ ਕੰਮ ਹੈ ਤੂੰ ਸੰਤਾਨ ਕਹਾਂ ਮੀਆਂ ਤੇਰੀ ਕਾਂ ਬਿਠਾਈ ਉਹ ਕਿਆ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵਲੀ ਦਾ ਵਲੀ ਮੈਂ ਚਲਾ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਰਿੰਗਣ ਵਾਲੇ ਚੂਹੇ ਹੋਣ ਉਹ ਹਵਾ ਚੁੱਟਣ ਵਾਲੇ ਕਬੂਤਰ ਦਾ ਕੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾ ਨੇ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਉਸ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਯਾਦ ਬੈਠਣ ਲਈ ਜਾਂ ਆਏ ਹਨ ਔਰ ਮੈਂ ਅਰਜ ਕਰਨ ਲਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਪੂਰਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਲਈ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਕਲਾ ਬਾਰਾਂ ਪੂਰੀ ਤੋਂ ਉਸ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿਚ ਬੈਠੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਕਰਾਉਣਾ ਗੁਰ ਮੈਂ ਆਪ ਸਮੋਏ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਾ ਅਨਬਹੀ ਪੂਰਨ ਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਆਪ ਸਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰਿਪੂਰਨ ਰੱਬ ਨਾਲ ਜੋੜਦਾ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾਲ ਜੋੜੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜੇ ਤੇ ਜੋੜੇ ਨਾ ਹੋਰ ਕੌਣ ਜੋੜ ਸਕਦਾ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਮੇਡ ਫਲੈਸ਼ ਐਂਡ ਡੈਲਟ ਅਮੰਗਸਟ ਅਸ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਮੁਜੱਸਮ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਰਿਹਾ ਤੋ ਐਸੀ ਹਸਤੀ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਤਾਰੀਫ ਤਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਚਾਹ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਜੋ ਸਮਝ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਈ ਉਹ ਆਪਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੁਰਖ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਆਪਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸਮਝ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਸਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜ਼ਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਇਨਸਾਨੀ ਪੋਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹਰ ਕਿਉਂ ਲੈਣ ਮਿਲਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿਹਾ ਹੈ ਦੁੱਧ ਮਿਲਾਵੇ ਰਾਮ ਸੇ ਉਹਨੇ ਮਿਲੇ ਜੋ ਕੋ ਇਸ ਵਕਤ ਕਈ ਭਰਾ ਹੁੰਦੇ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕਵਿਤਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਠੀਕ ਹੈ ਮੰਦਿਰ ਪਰ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਅਸਰ ਹੈ ਅਸਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੁਛ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਲਈ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਖਰ ਹੈ ਐਸੀ ਮਹਾਨ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇਵਾਂ ਮਗਰ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਅਸੀਂ ਐਸਾ ਵੀ ਵਰਦੀ ਸਮਝਾ ਵੀ ਪਾਇਆ ਅਸੀਂ ਯਤਨ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਫਖਰ ਤਦ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਜੀਵਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਪਰੰਪਰਾ ਤੋਂ ਚਲੀ ਆਈ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲੇ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿਚ ਖਾਸ ਕਰ ਔਰ ਫਿਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਫੈਸ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ ਔਰ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵਿਚ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਈ ਥਾਂ ਹਨ
मेरे बुजुर्ग भाई, मैं सरदार कहां या बाबा कहां या बड़े बुजुर्ग भाई कहां, कोई यहां भी भारत सुनिए आए हन और भी कोशिश की, प्रोफेसर कोशिश की हन बहुत सारे प्रार्थना ने जिन्होंने हजूर के चरण बैठ के कुछ रंग लिया है, कुछ उन्होंने शोभ तो कुछ क्या करना था कल देखी है, वो भी कुछ न कुछ कह दिया। शांति न सुनो और उन्होंने अपने जीवन दान करना सब होगा, कुछ इस वक्त कुछ कल सुबह कुछ कल शाम, तारीख से सारी हो नहीं सकती, मतदा हम थोड़ा थोड़ा मुख्य चैनल में हासिल उन्होंने जीवन दान, तो जो लोगों ने शायद मिला है उसे जिक्र आपके सामने सीधा जाएगा, पूरी हमारा कर्म हमारा घोष होते सुनो और उसको फायदा आप कृपा करें वो अपना एक्ट करता रहता। तो हजूर के जीवन में उनके हर पहलू लिहाज से उन्होंने एक शान थी जो उसको खूबसूरत बना देती, उस पहलू को भी जिसमें भी वो जी सकते थे। वो फरमाया करते थे अगर मुझे दृष्टि देखना हो तो सरसे में आ जाओ, अगर त्यागी देखना हो तो डेरे में आ जाओ, दोनों पहलू मुकम्मल। ऐसी अच्छी थी दोनों पहलू से सरकार थी। मैंने जैसे कहा कि एक्टर हो खाने में भी उसका एक्ट होता रहे, प्राइवेट बातों में भी एक्ट होता रहे और स्टेज पर भी उसका एक्टिंग है, एक्टर की ब्यूटी हर एक चीज में जाहिर थी। वो किसका एक्ट करते थे, उसमें कौन ताकत एक्ट करती थी, वो परमात्मा। गुरु में आप समोए शब्द वत्ता, गुरु में वो आप और श्लोक अर्थक और लोगों को प्रभु के साथ दो अपने साथ दो, इसलिए महापुरुष आते हैं। इसलिए उनका सबसे बड़ा मंत्र क्या, असल मंत्र तो कई पहलुओं से है, सबसे बड़ा आदर्श आदर्श उनका जो काम था वो बिछी हुई रूहों को प्रभु से मिलाना था। सावन आया हे सखी कंते चित करे हो जूर मरे दुहागणे जिन्हें और लगा दे, ये सबसे बड़ा आदर्श था। क्या भाई सावन का महीना आ गया है, सावन का पता है जब बारिश होती है जल थल कर्म कर हो जाते, तो ये कभी कभी ऐसी राम वर्षा करती है, जब आते हैं उसे जो फायदा उठाते उठा जाते हैं, कहते समा आया है किस बात का कि रूहानियत की सैलाब आ रहा है, अब तुम्हारा समय है फिर से अपना प्यार प्रभु से जोड़ लो, उसे जुड़ जाओगे तो उसके साथ रहोगे हमेशा ही, खाए उसके पास रहो खाए वो फिर दुनिया में आए तुमके साथ है। भाई नंदलाल ने क्या कहा, हवाए बंदगी या वर्द दर वजूद मरा, कहे सदगुरु तेरी बंदगी भाव के हवा महेश जो मेरे में थी वो मुझे बार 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 तेरे सामने ले आई, समझे तो लोग फरमाया करते थे कि हमको दुनिया में भेजा जाता है। एक ऐसा समय था जो रात का समय था, कि 9-10 बज चुके थे, सर्दियों का मौसम था, मैं बैठा था, डॉक्टर जैन सिंह बैठे थे, जब महापुरुषों को अपने आप पर छोड़ दो तो अपना इशारा कुछ दे जाते, उनको तुम महाराज बड़े हो, नहीं नहीं भाई मैं दास हूँ, फरमाने लगे कि हमको दुनिया में भेजा जाता है, हम अपना काम करने वाला स्टाफ साथ ले आते हैं, जब एक तरफ हमारा काम हो जाता है तो हमें फिर दूसरी तरफ भेजा जाता है, आप पता लग गया क्या, तो
کہے کبیر ہم چھڑ کر کے بھیدی لائے حکم حضوری. وہ گاڈ سینٹ ہوتے ہیں دنیا کے جو خرن کو آتے ہیں, ان سے کئی طرح کے سبق ملتے ہیں. ساری زندگی کا بیان کرنا, ان سے کیا کچھ سبق ملیں گے, تو بہت لمبا چوڑا قصہ ہے. کچھ اس وقت, کچھ کل تو, کچھ کل چھوڑ. اس وقت سب سے بڑی بھول یاد رکھو, ایسے مہاپرش کب آیا کرتے ہیں جب دنیا میں تفرقہ ہو جاتا ہے. جب گرو نانک صاحب آئے تو ہندو مسلمانوں کے دو فرقے بڑے ایکسٹریمس میں تھے. کیسے وہ تو آئے تو کیا کہا, نام ہندو نہ مسلمان, اللہ رام کے پن پران. اللہ رام کے ہم پن پران ہیں, نہ ہندو ہیں نہ مسلمان ہیں. تو لوگوں نے کہا بھائی یہ دسم گرو صاحب نے کیا پوجا نماز ہوئی, دوسرا نو بہن کوئی چلے جب یہی ہے تو چلو نماز پڑھو. چلو مذہب کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک باہری ایک ان تھے, ایک کل تھوڑا ذکر کیا جائے گا. ایک باہری ایک ان تھے, باہری رسم رواج, باہری جو شریعت ہے نا, یہ پہلا قدم ہے. شریعت کس لیے بنی؟ انسان سوشل بینگ ہے, کسی میں رہ کر اپنی روح کو پربھو سے جوڑے, اصل مطلب یہ. تو اس وقت ان کو لے جایا گیا, چلو نماز پڑھو, چلے گئے. نماز پڑھی گئی, نماز پڑھنے کے بعد سب کی نظر گرو نانک صاحب پر تھی. کہا بھائی آپ نے نماز نہیں پڑھی, تو فرمانے لگے کہ کس کے ساتھ پڑھتا. تو کہنے لگے کہ بھائی مولوی صاحب پڑھا رہے تھے, کہتے مولوی صاحب کے فکر میں تھے کہ گھر میں بچھیری کنویں میں نہ گر جائے. تو قاضی صاحب بھی کھڑے تھے, کہنے لگے ہمارے ساتھ پڑھ لیتے. کہنے آپ تو کام میں گھوڑے خرید رہے تھے. کہتے بات سچی کہو ہو تم کو بھائی, کہتے سچ کہو ہندو کہاں سے ماریے, میرے چین چکر ہندو والے, چین چکروں کو دے کر تم مارو گے, تمہاری نیند میرے پر نہیں, میں کہوں. اور جیسے مسلمان تم بناوٹی کو چین چکر لیبل لگانے کو مسلمان ہے, ویسا مسلمان بھی نہیں. تو کہے آخر ہو کون؟ تو کہنے لگے پانچ سچ کا پتلا رابی کھیلے ماں, پانچ چٹوں کا شریرا رائے کی طاقت کے لیے مل رہے. ارے وہ نہ ہندو ہے نہ مسلمان, آتما کی ذات کیا ہے؟ کہے تو میرے رام کی ہے, روح ہمارے ربی ہے. تو اس کی کیا ذات ہے؟ یہ جسم پر لیبل لگا رہے ہیں ہم نے سماجوں کے, اس لیے کہ اس میں داخل ہو کر بہت سارے آدمی اپنی روح کو پھر سے اسے جوڑ لیں. اصل بات سے کیونکہ بام ان ٹیمپل از گڈ بٹ ٹو ڈائی نیٹ از سن. کسی سماج میں پیدا ہونا ایک برکت ہے, مگر اس رد کو نہ پانا جس رد کے لیے کہ داخل ہوا ہے, اور صرف باری چین چکروں کی جکڑوں ہی میں مر جائے تو کہتا ہے وہ پاپ. ہر ایک اسکول میں سماج جو ہمارے سامنے ہے, اس میں سب سے بڑا آدرش کیا کہ ہماری روح پرم کو دیکھنے والی بنے, خالصہ کون جو اس کی جوش کو جگائے, ہندو کون سو جوش بھی جگائے اور گنتی بھی ناد بھی کلام قدیم بھی سنے, عیسائی کون جو لائٹ آف گاڈ کو دیکھے, اور ہر ایک مہاپرش نے یہ آدرش, ہر ایک ماں کے آدرش ہے ڈگری. تو یہ ہے فلاح نظریہ. تو گرو نانک اس زمانے میں آئے تو یہ اس جو بھید تھا نا, جو غلط فہمی تھی, جو دوسروں میں جکڑوں میں پھنس گئے تھے, ان کو اصل صحیح نظری دی, رائٹ انڈرسٹینڈنگ. حضور آئے کس زمانے میں؟ جہاں 700 مذہب ہیں, ایک نہیں, دو نہیں, چار نہیں, چھ نہیں, 700 مذہب ہمارے.
और हर एक समाज के आदर्श यही प्रभु को देखना, परमात्मा ज्योति स्वरूप है, गॉड इज लाइट, खुदा नूर है। जो देख लिया वो सच्चा समाज का सच्चा बन गया, हिंदू सच्चा बन गया, मुसलमान सच्चा बन गया। तो आज ज्यादा जरूरत थी उसी ताकत, तो वही एक होती है, वो कभी मरती नहीं। मैंने एक टॉक दी थी अमेरिका में, क्राइस्ट लिव बिफोर जीसस, कि क्राइस्ट जिंदा था यीशु से पहले भी। वो गॉड पावर वर्ल्ड इज मेड क्राइस्ट इन वेल्थ अमंग अस, वो प्रभु की ताकत किसी इंसानी पोल में प्रकट होकर दुनिया किसी जगह से लगाती रहती है। तो जब गुरु नानक साहब आए तो दो समाजों के देख रहे, कई उदासी अपने उदासी पदों में, हर एक समाज के आदमी के पास जाकर सही नजर पेश की बहस लिए। उन्होंने चार उदासियां की, एक समाज को, एक गुरूप को, एक मशे का आसाम तक, दूसरा अरब के मक्के मक्का शरीफ का। हर एक में लोगों को, हर एक समाज वालों से मिलकर कहा, भाई असल समझिए क्या पेश किया। सवाल ये है, मैंने किया सारी बात जब मैंने पेश की तो नई बात नहीं थी, पुरातन से पुरातन है, एक ही हकीकत सब में काम कर रही है। कोई काफर हो, मोमिन हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, ये अलग अलग समाज के मंदिर हैं। इसलिए ये हमारे अपने वहमों का नतीजा है। एक महात्मा उठा, देखिए मैं आपको अध्यात्म है, अध्यात्म फिर आगे कई महात्माओं का ख्याल रखिए, कई अध्यात्म कई पहलू बन गए। अध्यात्म भी प्योर कहीं नहीं, कोई अध्यात्म है, कोई दूसरा है, कोई तीसरा, कई तो उसके पहलू बन गए। एक आदमी था, मेरा ये अलग अलग स्कूलें बन गई, खैर देखना आदर बहुत लगते पास हो, बहुत सारों के लिए प्रभु के देखने वाले बने। तो आज ये जरूरत थी ऐसी हस्ती के आने की जिसे सबको मिलाना था। सदगुरु की तारीफ यही है, सदगुरु ऐसा जानिए जो सबसे नए मिलाए जो, वो क्या पेश करते हैं कि मानुष की जात सब एक ही पहचान, परमात्मा ने इंसान बनाए, इंसान इंसान में कोई फर्क नहीं है, सब एक ही तरह से पैदा होते हैं, सबकी बाहरी बनावट दूरी सबकी एक, दो हाथ दो पांव, दो दो नाक का दो मुंह और दो नीचे, बाहरी बनावट एक ही, अंदरूनी बनावट सबकी एक ही है, दिल है, दिमाग है, चुपके हैं, और तो वो सबकी गंदी निकालते हैं, क्यों सा कोई फर्क है। यह है कि एक और तरह से पैदा हो, एक और तरह से पैदा हो। कबीर साहब के वक्त गुरु नानक साहब के हम आसक थे, कंटेम्प्ररी थे, तो किसी ब्राह्मण ने कहा कि हम तो भाई ब्रह्म के मुख से आए हैं, तो कहने लगे, आ ब्राह्मण तू ब्रह्म जाया आम बात कह दिया, अरे तो सभी चाहे कि तू सीधा तुमको खास कर सीखना है तो किसी और तरह से कहना। पहली चीज जो हजूर ने काम की वो सबको मिलाकर बैठने की काम की। एक दफा ये समाज के भाई जो है कि महाराज आप सबको एक कर लो, सबको मिला, तो फरमाने लगे कि भाई हमने संगत को सबको आजादी दी, हर एक समाज के भाई आप जहां चाहे बैठ जाए, आगे बैठे जो पीछे कोई नहीं खास। चाहे जी महाराज लंगर भी एक कर लो, चाहे लंगर भी हमें एक बनता है एक ही जगह का, पर आप लोगों के तफरके है, ये राजपूत है, ये फलाना है, ये फलाना है, जब ये तफर के आते हैं लंगर तो बनते हैं, यहाँ तकसीम उनको अलग अलग बिठाकर खिला देते हैं, दो नहीं, ये आप लोगों के लिए कि आपको फायदा मिलते हैं। फिर उनसे कहा गया महाराज आपको ये नया मजहब बना लें, कह रहे यहाँ पे बहुत कुएं खुले पड़े हैं, नया कुएं लगाने की क्या जरूरत। तो उन्होंने इस बड़े भारी जो इस जमाने की नींद थी उसको मुहैया किया, सब मिल बैठे उनके संगत में,
جو بالکل خاص ہے سب سے آگے بیٹھتے تھے. کسی جہاں کسی کو منائی ہے جو جہاں بیٹھے ہوں سب سے بڑی سب کو کیا دیکھتے تھے مانو جات سے. مانو کی جات سے سب ہے کہ ہم پہلے انسان ہیں پھر جس اسکول کالج میں ڈالے اس کے چینج کے سب بنائے گا فکر ہے. سب آتما لے جا رہی ہیں آتما کی ذات وہی جو پرماتما کی ہے اسی کی انسر ہے. سب کا جیون آدھار وہی ہے وہی رب العالمین ہے رب الہندو رب المسلمین رب السکھ رب عیسائی نہیں. بس اس بات کو انہوں نے پریکٹیکلی پیش کیا ستسنگ میں اور مجھے ہدایت کی کہ ایک ایسی کام اپنی زندگی میں نومبر 46 کی بات ہے تب انہوں نے کہا کہ ایک کامن گراؤنڈ بناؤ. انہیں رول ریگولیشن بھی بنائے تھے میں آج طے کر بتاتا ہوں کہ ایسی کامن گراؤنڈ ہے جو سب سماجوں کو بنا سکتے. آئی پنچھی کے پانے کے لیے کوئی کون لیبل لگا کر بیٹھا کوئی کون بیٹھا. مانوتا کے لحاظ سے بھی ہم ایک آتما کے لحاظ سے بھی ایک جو جیون آدھار جس کی ہم پجاری ہیں اس کا بھی ہے انیکوں نام ہے وہ بھی ایک تو پر کیا. تو میں نے ویسٹ میں جا کر دیکھا کہ ہر ایک سماج کی بیسک تعلیم مجھے جوز نے بلایا مجھے زوئز نے بلایا کئی سماجیں وہاں بھی ہیں ہر ایک جا کر اس کی اسٹیج پر پیش کیا بس بیسک گراؤنڈ یہ ہے رائٹ انڈرسٹینڈنگ یہ انسان انسان میں تو پرماتما نے انسان بنایا انسانوں نے سماجیں بنائی بڑے نوبل پرپز سے تاکہ سب مل کر پربھو کو پا اپنی وکشیوں کو پربھو سے جوڑ دیا. تو یہ کام جو میں آپ کو عرض کروں وہاں پر ہر میرے خیال 60% ٹاک 60% ٹاک لوگوں نے چرچز میں انوائٹ کر کے دلوائی باقی اوپن گراؤنڈ. یہ بڑی بھائی آج ضرورت ہے ایک ورلڈ فیلوشپ ریلیجنس کو قائم کیا پہلے گرو ارجن صاحب نے کیا سب سماجوں کے جنہیں مہاپرش مل سکے سب کی بانی اکٹھی کر لی. کیوں نہ کیوں کر لی صرف اسی لحاظ سے کہ مانو جات کا میں ایک دس ارجن صاحب نے یہی کہا مانو کی جات میں سے پہچان ایکو لین ایکو کان ہے دونوں نے سب کچھ بیان کیا. تو کسی سماج میں رہو ہمارے سم آدرش کیا یہ جن بیگ انہوں نے اٹھایا آگے کوئی اجاز تھی کہ اپنی اپنی سماج میں رہو اپنے اپنے بولے رکھو اپنے اپنے چینج چکر رکھو اور جس کام کے لیے سماج میں داخلے وہ کام کرو. پہلا قدم تو آپ نے اٹھایا ٹھیک اب اگلا قدم کا وہ آنکھ بنے جس سے ہم اس کو دیکھنے والے تھے اصل آدرش تو یہی ہے نا. یہ گرو گرنتھ صاحب کی آخری تو جو ہے وہ ہے پر درش تہواروں کو ہے پرو تیرے درشن. تو یہ اس کی آج بڑی ضرورت ہے ایک ورلڈ فیلوشپ جو گرو گرنتھ صاحب نے قائم کیا دسوں گرو صاحب نے تو اتنا تو کمال کر لیا مگر پھر جب تک عام لوگ رہے کام ٹھیک رہا نہیں تو پھر وہی تنگلی شروع ہو گئی. آج تر سب کاش ہے شیخ ال برہمن سنگنا تر سب اور تنگلی کی نظر سے شیخ اور برہمن کے بھائی بھائی کے پیالے جدا ہوگا. مہاپرش آتے ہیں سب کو ملانا مہاپرش کی تعلیم کیا مہاپرش ساتھی بول دے شان جی سگل جہانے سب کو تم جات کے ہو. وہ نہیں کہتے ہندو مسلمانوں سکھ ہو عیسائیوں سے وہ کہتے ہیں انسانوں سے اے آتما دے راجیوں سے وہ ہمارے مانوتا کے لیول سے دیکھتے ہیں یا آتما کے لیول سے دیکھتے ہیں. یہ کام ہو رہا تھا حضور نے یہ تاکید کی تھی کہ کیسی یہ روحانی کالج اور ستسنگ کا نام حضور کا تجویز کرنا میرا بنایا نہیں. ایک ایسی کامن گراؤنڈ رکھو جس پر سب سماجوں کے بھائی اکٹھے مل بیٹھے بیٹھ کر ایک دوسرے کو سمجھے
और इनमें सच तो एक ही है कि दो देखे का मत एक, जब तक देखने वाले लोग मिलाकर बैठते रहे, जब देखने वालों की कमी हो गई फिर के बन गए, यहां तक तंगदिली नजर पैदा हो गई। आपको पता पाकिस्तान के नजारे आपके सामने, क्या दोनों समाजों में सही नजर वाले नहीं थे लोग थे, और बहुत लोगों ने होने के कारण ये हिंदू की शक्ल मार दो, ये सिख की शक्ल मार दो, ये मुसलमान की शक्ल मार दो। अरे शक्लों ने क्या कसूर किया, वो तो इसलिए थे कि किस कॉलेज में पढ़ रहा और आधे कॉलेज की डिग्री हमें ज्योत की ज्योति को देखने वाला मत बात हूं। तो फिर उस पर आप पता है यहां वर्ल्ड हेल्थ ऑफ रिलीजन, ये मेरे ख्याल में हजूर ने 1911 से बाकायदगी से सिलसिला जारी किया था, जब 48 में चौना छोड़ा 43 में उसकी बुनियाद रखी गुरु सिद्धांत की बुनियाद है इस बात की। उसमें हर एक समाज के डायरेक्ट की कोटेशन देकर एक चीज को सिद्ध किया गया, गुरबानी से खास कर लाइन्स पेजेस देकर और सब महापुरुषों की बाणियों से उसका प्रोत्साहन दी गई। नाम और वर्ग जो किताब लिखी गई उसमें इसी बात को साबित किया गया है कि हर एक महापुरुष की जो बेसिक तालीम है प्रभु को पाना और उनके कोटेशन किए गए। मैं आपको कहूं तो एक वर्ल्ड हेल्थ ऑफ यहां हुई, मैं खुद गया वहां ज्वाइन होने के लिए, मुझे बुलाया नहीं किसी ने, क्यों आगे ही हो रहा था हजूर के हुक्म से, ये कॉमन ग्राउंड है, सब भाई बैठे। अरे भाई आप कौन हो, कोई पूछता है तुमको तुम कौन, आप मुबारक हो जिस समाज के चेन चक्र लगाए और लगाए रखो, अपने बोले रखो। पहला कदम आपने शरीर का धारण किया है, जिसके लिए किया उसको मत भूलो, आखिर इसलिए किया ना कि उससे ज्यादा लड़के पास हो, स्कूलें बहुत अच्छी, बिल्डिंग्स अच्छी हो, प्लेइंग ग्राउंड्स बहुत अच्छी हो, लड़कों की ड्रेसेज भी बड़ी आला हो, बड़ी शानदार हो, और लड़का पास ही कोई ना होता हो, कुआं बड़ा आलीशान बना हो, ऊपर बड़े सोफा सेट्स भी हो, इलेक्ट्रिसिटी भी हो, पानी ना निकलता, सोने की घड़ी हो, डायमंड लगे हो बीच में, वकन न देती हो, भाई वो समाज काबिले तारीफ है जिसे बहुत लड़के प्रभु के देखने वाले। बात समझे, हम सब एक ही जमात में पढ़ रहे हैं प्रभु के पाने के लिए, मुख्तलिफ चेन चक्र लगा, ये पहली तालीम जो उन्होंने पैक की जो थी, पहली वर्ल्ड हेल्थ रिलीजन हुई यहां दिल्ली में 1956 में। मैं पहले खुद जाकर ध्यान दे रहा, ये भी वो काम कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं। मुझे सुशील कुमार ने वही काम बम्बे साइड में कर रहे थे, यहां हुई मैं जब भी काम हो रहे उस दिन से अब तक हमें एक क्योंकि काम करूंगे। तो मेरे याद करने का मतलब सबसे बड़ी चीज उन्होंने पेश की, फिर सेकंड हुई कलकत्ते में, थर्ड फिर इस तरह पीछे हुई थी जिसका आपको पता है। इस दौरान में मैं दो बार मगर में गया था, एक बार 8 मुझे लगातार एक दिन में 4-4 जगह टॉस लेनी पड़ती थी, हर एक समाज हर एक क्लास वालों के सोशल लीडर्स के क्या दूसरे क्या सबसे मिल में आता, आकर क्या चीज भेजी कि वी आर वन। महापुरुष क्या बातें एकता का सबूत देते हैं, प्रैक्टिकल कभी तालीम देते हैं, राइट अंडरस्टैंडिंग देते हैं। क्या राइट अंडरस्टैंडिंग देते, इंसान इंसान में कोई फर्क नहीं, आत्मा के लिहाज से भी एक, सबका जीवन आधार वही है। जब ये जान लिया कि सब मानव जात एक है, एक ही तरह से अपनी सबको प्रभु ने दिए हैं और आत्मा भी सब उस प्रभु के अंश है, सबका जीवन आधार वही है, कोई बोले राम राम, कोई खुदा है, कोई गुसैया, कोई आला हो, सब उसी के नाम है, तो फिर झगड़े का एक तो क्या जब भगवान एक दूसरे से करेंगे, तो राइट अंडरस्टैंडिंग से राइट थॉट ख्याल बनेंगे, राइट ख्याल से राइट स्पीच बनेगी और राइट स्पीच से राइट एक्शन होंगे। ये सबसे बड़ा काम हजूर ने अपने जीवन में प्रैक्टिकली बाहरी लेवल के रहे तफरकों को मिटाने के लिए, एक जा बिठाने के लिए, सदगुरु का काम यही होता है कि सदगुरु ऐसा जानिए
जो सबसे लैन मिलाए जो ब्रिंग ऑल किंगडम ऑफ गॉड टुगेदर, ये उनका पहला था। फिर आगे यहीं पर बस नहीं थी, वो क्या कहते हैं और कुछ भी कई तरह से पेश किया। अव्वल अल्लाह नूर पाया कुदरते सब बंदे, एक नूर से सब जग उठिया कौन भले कौन बने। लोग भरम न भूलो भाई, खालक खलक खलक में खालक पूरे सब बात। जब वही उसी का इजहार कर रहे, सब में वही उसी का नूर है, सबका जीवन आधार वही है। जिस तफरती क्यों आज कहते हैं समाज वाला हम सब से, अरे हर एक समाज में महापुरुषा है। फ्रांसी में यहां तक आता है कि हमने हर एक को पैगम्बर भेजे, हर एक समाज और नाम भी दिए। जो उन पर ईमान लाए वही मुसलमान है। क्यों था है? ये है तालीम हमारी ग्रंथों पोथियों में। और हम क्या कर रहे, जब तक आमिल लोग रहे, मैंने वही अर्ज किया कि स्कूलें बनाई गई ताकि उन महापुरुषों की तालीम को दुनिया में ताजा रखे, दुनिया में सुख बढ़े, शांति बढ़े, यहां भी और मरकर भी शांति को पाए, दोनों हाथ लड्डू रहे, इसलिए समाधें बनाई गई। जब तक आमिल लोग रहे ठीक काम चलता रहा, जब आमिल लोगों की कमी हो गई है क्या हुआ, फॉर्मेशन स्टैग्नेशन डिट्यूरेशन। फिर और कहो अरे भाई ये तुम भूल में जाओ, आपको कुछ कहा जाता है तो भाई रहो जिसमें है। अरे मानव जाते हो नस्ल का सवाल ही क्या है। वर्ल्ड साइंस ऑफ लिविंग की बरकत से मैं अर्ज करूंगा, जिसकी बुनियाद गुरु अर्जुन साहब से शुरू हुई और श्री अमृतसर साहब की बुनियाद आपको पता किसने रखी, नियम क्यों रखी है? गुरु ग्रंथ साहब के अंतर 70 महात्माओं की बानी दी है, कोई चिबे हैं, कोई जुलाए हैं, कोई मुसलमान हैं, कोई कोई है कोई, अरे क्यों रखे वो? इसी असूल की बानी। तो उन्होंने बैंकट हॉल स्पिरिचुअलिटी कायम किया, सबसे ओल्डेस्ट जन वेद है भगवान है, उसके हम बड़े ऋषियों की बानी एक की नहीं। उसके बाद जिन्हें महात्मा है सबकी बानी उनके अपने ग्रंथों में मिलती है एक की। और लेटेस्ट ओल्डेस्ट किताब में भी यही कुछ है, सबकी बानी और लेटेस्ट में भी वही है जितने मिल सके। तो ये बड़ी भारी चीज जिसको पंजाब में खास कर मैं कहूंगा हमारे हजूर ने शुरू लोग उन सफर के मुसलमान भाई मुसलमान रहे, अंतर अल्लाह कहो राम कहो कलाम कदीम कहो या कलमा कहो, कलमे से 14 तबक बने हैं वो कहते कलाम कदीम, नार सम में हो रहा है वो कहते नार सम में हो रहा है, वो कहते ज्योति नाम देखो कोर शुरू जाए, वो नूर कहते हैं कलाम कदीम कहते हैं, वो ज्योति कहते हैं और अखंड कीर्तन कहते हैं, पर क्या। तो ये चीज कॉमन ग्राउंड सबसे बड़ा काम जो उन्होंने बाहरी दुनिया में किया, जब ये हो जाए दुनिया में सुख हो जाए। जिस समाज में जाकर वहां पर टाल देंगे, जो बम्बे में टाल दे रहा था वहां पर वो थे अपने वैराष्ट्रीय, वो कह रहे अगर ये टाल सारी दुनिया में ब्रॉडकास्ट हो जाए तो दुनिया में पीस हो जाए, झगड़े का मैं वैश्व नहीं गया वहां प्री टाल थी ओपन था एवरीबॉडी जो वेलकम। उसके बाद सोशल लीडर से मिला कि भाई सर्व सब मैन हमारा आदर्श है, मैन किसी का हो ईस्ट हो जो वेस्ट हो क्या फर्क है। वहां पर निजी साइड से मिला उनको भाई बेसिक तालीम तो यही है सब महापुरुष, उन्होंने माना इस बात को। एक होता ना व्यक्ति हार्ट टू हार्ट टालते हमेशा इंसान समझता हो, एकत्र मिलो मेरे भाई दुबदा दूर करो निर्दाय मिलकर बैठो सीखो, इसलिए दो चीजें जो बनी उसको दूर करो। कैसे मिलकर बैठ सकते हो, हर नामे की हो वो जोड़ी गुरुमुख बैठो सब अवसर, प्रभु के नाम पर तुम सब इकट्ठे बैठ सकते हो। अरे मैं याद करूं मानवता के नाम पर इकट्ठे बैठ सकते हो, मगर किन के सोबत में जो अवेक पुरुष गुरु
जो गुलाब चंद अवेकन नहीं है अंक बरपति तंजरी तंजरी की बंदी हो उनकी जरूरत में तो वही खुशी हो। तो सबसे बड़ा काम मैं अर्ज कर रहा था हमारे धूप ने जो बीज माना आज वहां को पता हो आज 1911 के बाद ये चीन शुरू हुआ होता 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 पहले ये थे कि यहां से ब्राह्मण लग सकते हैं दूसरे लग सकते हैं जो कि टेम्पल्स में फलाने नहीं जा सकते फलाने जा सकते हैं ये वो ये झगड़े दूर हो। और पहले गुरु साहबों के दरबार वक्त में भी यही होता आपको पता हो ये भाई नंदलाल दसम गुरु साहब ने एक वाल्मीकि को रोक की अपनी सत्या देके हालात को मीट करने के लिए तो उसके साथ हिंदू भाई हिंदू ही जाते हुए उनके शिष्य भाई नंदलाल सारी उम्र भाई नंदलाल ही रहा भाई नंदलाल सिंह ही बने मगर उसकी वाणी को खिताब दिया गया जिंदगी नामा और यहां तक आया भाई नंदलाल को गुरपद दिया नबी खान गनी खान मुसलमान रहते हुए जाने प्रमाण कर बड़ा विशाल है मानुष की जात का देख के पहचान दिए उनका आदर्श था। आज हम भाई माफ करता है तंग नजरी बन रही है इसमें भी बहुत सारे अब कोई अवेकनिंग हो रही है फर्दर मैं वेस्ट में गया था या अब भी कुछ अवेकनिंग हो रही है बता भी अभी तंग नजरी बाकी वो तो सब दुनिया के लिए आए वाल्मीकि रोज जो मृत्यु की टाइम रहे हमेशा रहे तो मेरे याद करने का पहला काम सबसे बड़ा जो बाहरी दुनिया में उन्होंने किया लोगों को मिलाने का किया एक अपने अपनी समाज एक शक्ल आपका भाइयों का ये ख्याल हो कि सबकी एक शक्लें बन जाए माफ करना सबके एक ही चेन चक्कर बन जाए सबकी एक ही रस्में हो जाए कभी हो सकता क्लाइमेटिक इंफ्लुएंसेस है रस्म और रिवाज अपने हैं आखिर ये सब कुछ किस लिए किया जाता है कि प्रभु का प्यार बने गौतम गुरु साहब ने कहा सब समाजों का जिक्र करते हुए आज कहो सुन ले अपने आप की समाज एक शक्ल आपका भाइयों का ये ख्याल हो कि सबकी एक शक्लें बन जाए माफ करना सबके एक ही चेन चक्कर बन जाए सबकी एक ही रस्में हो जाए कभी हो सकता क्लाइमेटिक इंफ्लुएंसेस है रस्म और रिवाज अपने हैं आखिर ये सब कुछ किस लिए किया जाता है कि प्रभु का प्यार बने गौतम गुरु साहब ने कहा सब समाजों का जिक्र करते हुए साथ कहो सुन लो सभी दिन प्रेम की सुनी प्रपर अः भाइयों तुमको सच सच की बात सुनाते हैं इसी समाज में रहो जिन्होंने प्रेम किया उन्होंने ही प्रेम किया राइट अंडरस्टैंडिंग एक तो होगी थ्योरेटिकल एक प्रैक्टिकल जब अंतर की आंख महापुरुष बना दे उसमें वही ज्योति नजर आने लग जाए तो सच्चा प्यार बनेगा कि नहीं आई कई आए शिक्षा थे तुम गुस्सा से वो मैदान जंग में वो सेवा कर रहा था पानी पिलाने की किनको पिलाता था सबको मरने वालों को भी मारने वालों को जो तंग नजरी रखते थे शिकायत आकर की महाराज देखो अपने आदमी गद्दारी कर दूसरों को पानी पिलाता वो चार बफेर लड़ने लग जाते बुलाया क्यों भाई ये क्या कहते हैं कि महाराज मुझे हर वक्त तेरी शुरू मिल रहा तो क्या तूने ठीक समझा नहीं था अब आगे मलम पट्टी भी किया कर दिया तालीम हमारे बुजुर्ग हमेशा ऋषि मुनि कर सबको आप ये सारे ही उसी करूं सब बोलू सब उसी की लंच है ये एक ऐसा सब काम भूलते रहते महापुरुष को पैसी को भी अमृत और मैं सब मिलाकर ये काम ग्राउंड जहां पर बैठे उसमें और क्या ये काम ग्राउंड है अपनी अपनी समाज में रहो अपने अपने चेन चक्कर रखो अपने अपने बोले रखो जो बात करनी है पहला कदम उठाया मुबारक मगर अगला कदम अपनी आत्मा को जो प्रभु की बिक्री अपने उनसे जोड़ो कौन जोड़ेगा कुछ जुड़े भी जोड़ेगा जो आपने जोड़ा आपको कैसे जोड़ेगा जिसकी आप देखने वाली नहीं बनी तुम्हें कैसे आंख बनाएगा वो कौन होते वो गुरुओं को
गुरुमुख कौन होता है? जो गुरु से की सन्मुख हो, जिसके अंदर वो परमात्मा मैनिफेस्टेड है, जो उसके सामने बैठा है उसका नाम गुरुमुख है। गुरुमुख को तो धारा देना में करी बात समझे हो, ये सबसे पहली बड़ी बात जो हमारे हजूर ने राय की, आज बड़ी जरूरत है। तीन वैष्णव भी कॉन्फ्रेंस हो रही है, पांच सौ पीछे हुई थी, अब पर्शिया में हुई है, तेहरान में। मैंने अपने एड्रेस में भेजे, वहां पर बैल काम कर रहा है एडिशन वेस्ट में, तो यहां भी हूं। इसका अब यह कि तकनीजी कुछ कम होने लगी, कुछ मिल बैठने लगे, पर अब भी और ज्यादा जरूरत है। अगर उसके साथ प्यार करने वाले बन गया, पॉलिटिकल हार्ट ना रहे, तो सब एक काम। और इसी बात की बड़ी भारी जरूरत है। इन सब मुश्किलों की जो हमारे सामने आ रही है, चाहे वो फिजिकल है या पुलिस कोई भी है, पुलिस के सबका एक वायद इलाज है कि मिल बैठो और एक दूसरे को हम आगे मेरे वेस्ट में जाकर रिलीजियस हेड जो गवर्नमेंट के हेड थे उन सबसे मिलने का कई घंटा घंटा चार को यही कहा कि भाई देखो, अरे को कुछ इंसान दिए गए हैं उनको पालने के लिए, उनके सुख देने के लिए। अगर एक आदमी चार चाहिए लिव एंड लेट अदर्स लिव, उनको बढ़ाओ, उनको जितनी आशाएं देते ताकि वो इतने सुखी हो जाएं ताकि वो दुख ना रहे। तो हर एक मुल्क वाला जिसके पास जीना है मुल्क वहां रहे और उनको बढ़ाए, बजाय कि लाखों रुपए करोड़ों रुपए खाली गोले बारूद में खर्च कर दे, वही उनकी सुख में बताए तो क्या दे। तो बादशाह का काम होता है रियाय को सुखी रखना। तो उनको कहा कि भाई तुम करो लेट अस लिव, अगर कोई इंचार्ज एक उन लोगों को सवाल नहीं उनको पास शिक्षा ठीक करते तो दूसरा इंचार्ज उसकी मदद करते खून क्यों बहाते। ये बातें बड़ी जीव ले रहती थी पहले जान सुनती थी और गवर्नेंस की थी। तो बात बड़ी कॉमन सेंस है, ट्रुथ से सिंपल। मानव की याद ये सबसे बड़ा तरह है, भूलते रहते हैं और महापुरुष ताला करते हैं, ये एक पल। इसके बाद इंसान इंसान के लिए एक तो जिस्मानी तौर पर ये रहा, आगे इनर आउटर लैंड का निकलूंगा सुख हो जाएगा कि नहीं। इनर लैंड का फिर जिक्र किया कि तुम कौन हो, तुम आत्मा हो, चेतन स्वरूप हो, ब्रह्म जीवन स्वरूप, उसी का रूप हो, यू आर माइक्रो गॉड, मगर बनने के घाट में गए पड़े हो, जिसका रूप बन रहे हो, अपने आप को भूल चुके हो, उसकी नाराज हो। सारे महापुरुषों का डाइजेस्ट यही, और उसके लिए क्या जरूरत है? सुकृत कर ले, नाम सुमर ले, खबर नहीं कल, कहते खबर नहीं कल, अरे जल्द सुकृत की सोचा थी जीवन को सुख समझे, चुप करना। सर्वल धर्म में श्रेष्ठ धर्म हर को नाम जप निर्मल कर, हरि के प्रभु के साथ जुड़ो और निर्मल कर्म करो, ये सबसे बड़ा धर्म। गुरुराष्ट्र से पूछा गया था कि परमात्मा कैसे मिलता है, क्या लगे राइटनेसनेस को धारण करो, राइटनेसनेस किसी को पारसाई, गुड थॉट, गुड गुड डी, शुभ वचन, शुभ ख्याल और शुभ कर, यह किसी समाज में रहो ये चीजें जा। तो महापुरुषों की जीवन में आपको देखो, मैंने मिसालें दी, हजरत मोहम्मद साहब के पास ईसाई लोग गए, काम आया हमें गिरजे के लिए जगह दी, आज भी मस्जिद दे दी इसको बना लो, आज हम कर सकते, हमारे हजरत मोहम्मद साहब ने तो ये किया। गुरु गोविंद साहब ने मस्जिदें भी बनवाई और मंदिर भी बनवाए जहां गुरुद्वारे बना। हमारा आदर्श क्या है, हम कर क्या रहे, महापुरुष हम भूल न पड़ते, महापुरुष हमें अवेकन करते हैं। अरे भाई मानव जात सब एक, सबकी आत्मा उसी की है, सबका जीवन आधार वही, हम सब एक ही जमात में पढ़ रहे हैं, मानव के भागों से मिला है, इस नाम ने प्रभु को पाना है, जो पा गया वो मुबारक, तो ये चीज है।
سب سے بڑی یاد جو ہمارے سامنے تھی اس کے لیے شکر کرم لحاظ ہوئی. گڈ ڈیڈ، گڈ تھاٹس، گڈ ورڈس اینڈ گڈ ڈیڈ، ان میں کیا تھوڑا سمجھے تھوڑی خاطر. کبھی صاحب کہتے ہیں کیا میں تو باتیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ایک تو وہ جو اصل کی باتیں ہیں اور وہ دوسری جو دل کی باتیں. وہ تو کیا بھائی اصل بات کون سی؟ کہتے ہیں کام، کروز، لو مو، ان کو چھوڑ. اس میں یہ دل اصل باتیں میں سکر جو تمہارے کام آئے. کام کس کو کہتے ہیں؟ کامناؤں کو. جیتی من کی کلپنا کام ثابت ہو، کامنا بہین ہو جاؤ. جنہیں خواہشات کام اتنا زیادہ سکھ، جنہیں خواہشات زیادہ اتنا زیادہ سکھ. خواہشات میں رکاوٹ بنے تو بچو، نندہ ٹونی سے بچو، دوسرے کا حق نہیں مارو، پھر بن کے تیسرے چیک کی کو دھارن کرو. جسٹ از لائف سیکچویلٹی جسٹ پورا تعصب خاص و مریادا کے مطابق گزارا ہوں. اور اس کے بعد سب کے اندر پرماتما ہے، سب کی سب کے اندر ہے، سب سے پیار کرو، کسی سے نفرت نہ کرو. حکومت کے سبب سے یا اہمیت کے سبب سے یا میری کے گورن سے اور نشکام سیوا کرو. یہ پانچ کہتے ہیں یہ تو میرے دل کی بات ہے، یہ میرے اصل باتیں آپ کو کہی جس میں آپ کی کلیان ہے. اور دل کی بات کرتے میں آپ کو کہتا ہوں کیا؟ وہ آنکھ بناؤ جس سے پرو دیکھنے میں وہ سب سب میں ہے. ہے تو اس انسان جو تو دیکھتا ہر کا روپ ہے، ہر روپ نظری آیا، یہ ہے ہری کا روپ. یہ اسی کا اظہار ہے، دیکھتا سیتا سیکھتا نام وہ نام نہ کو تھا، مگر ہر روپ مرضی یا سب نظر آنے لگ جائے. وہ آپ بنا، وہ آپ جس کی بنی ہے وہی بنائے گا نا، اس کا پیار تبھی بنے گا نا. سرکار کے کسی سماج میں رہو، اس کے پانے کا ذریعہ پریم ہم آپ کو سے یہ جانتے. جب یہ تفرقہ نہ دیکھا کہ گرجا بننا خدا کا ظاہر ہے، اسی کی یاد کا بھاگنا مندر میں یا دہر میں یا کہیں بھی، تو سفر کا کیوں؟ جنہوں نے دیکھا ہو وہ سب کے ہڈے جیسے ساؤ کر دیا تو گرمخ بیٹھو سفر کا. یہ تو بتائی باہر کی بات جو اصل بات تھی، اور دل کی بات تھی کہ جس لیے میں دنیا میں آیا تو بھی حساب کرتے تھے کہ سب اپنی آنکھوں کو فلم کے دیکھنے والے بنے. بھائی اس سے پیار کرو، جواب آتا ہے ہم نے دیکھا ہی نہیں تو پیار کیسا کرو؟ جس کو دیکھا نہیں اس کا پیار کیسے؟ تو کہتے ہیں اب ہوں کہ ایک آگے نہیں کیا پیار دنیا سے کیا، بار بار دنیا میں آ رہے ہیں، مصیبتیں جھیل رہے ہیں. پریم کی چٹکی گھر میں ڈالو، گھر میں سکھ سماجوں میں ڈالو، سماجوں میں سکھ ملکوں میں ڈالو، ملکوں میں سکھ. سمجھے؟ کہتے ہیں پیار کیسے آگے نہیں کیا تو آپ بھی کر لو، کیونکہ آگے دنیا سے پیار کر کے بار بار آ رہے، کسی کا ہاتھ مارا، کسی کا گلا کاٹا، کسی کا خون نچوڑا، لینا دینے کے سامان بن گئے. جب سے پربھو کے گھر سے ابھی تک واپس جانا نصیب نہیں ہوا، پھر کیا لے سدگر کے ہوتے کیا کسی سچ روپ کے لیے جس کی آتوں کے اندر پربھو پد وہ کیا کرے گا؟ سدگر ملے طاقت تھی وے کو آنکھ بنایا گیا جس تم دیکھنے والا بن گیا. کہتے یہ سب سے بڑی بات ہے جس سے یہ بدل ہو گیا، یہ میرے دل کی بات ہے. بات سمجھے؟ آج ایک پہلو آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے کہ کام باری دنیا کے لحاظ سے انہوں نے کتنا بڑی کام کیا. مہاپرش ہمیشہ کرتے رہے، ہم بھولتے رہتے ہیں، وہ تازہ کرتے رہے. اگر یہی لیول سمجھ میں آ جائے کن کی ضرورت، جنہوں نے اس بات کا انوبھو کیا وہی کر سکتے، جو دیکھ لیں وہ دکھا سکتے. تو یہ ایک پہلو ہے جو ہمارے حضور نے آج جس کی بڑی بھاری ضرورت ہے وہ پیش کی. کل آپ کے اس مذہب کے مطابق متعلق ریلیجن ان دی چینجنگ ٹائم
وہ کافی مذہب ہے جو اس سارے چین کے حالات میں قائم رہ سکتا ہے. یہ کل آپ کی بات رکھی ہے. اور دوسرے وہ پرماتما کی آنکھ دیکھنے والی بن سکتی ہے, اس کے لیے کیا سادھن ہے, یہ تھوڑا تھوڑا کل کچھ ہو کل شام کو اسے پیش لیا جائے گا. ایک ایسا مضمون ہے جو سب کے لیے ایک تھا اور ہر ایک مہاپرش نے اس کو پیش کیا ہے. اور لیٹسٹ زمانے میں جو ہمیں جلدی سے جلدی اس طرف پہنچنے کے لیے کامیابی دے سکتا ہے وہ کون سا ہے, شاید مارے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے گا. اس وقت کوئی ایک شرط پر جب ہے پیچھے ساڈا جوان جن گیا پہلے ہم سات تو سب لگتا ہے کل سو کا پروگرام اس کے سننے کے بعد اور فون رہ کروں گیا بھائی جب تو منہ رہ جائیں گے وہ پیچھے پر ابھی پیش کریں گے اپنے چین کے طرح سے انہیں کی جو تعلیم ہے وہ پیش کی جاتی ہے جو سب کے لیے ایک ہے. دیکھے کا مقصد اس کے لیے جنہیں دیتا ہوں ان کی سہولت جیسے یہ سب پڑھیں گے. اس کے بعد ایک ال بھائی اور کچھ کہے گا تو سب ختم ہے. جو شہر والے بھائی کیا چلے جائیں اور جو یہاں کے بات ہے وہ یہ ختم ہے. آگے پڑھو.